दोस्तों इस बाइक का इंजन हम पूरी तरह से कंप्लीट कर चुके हैं और इसका क्लच प्लेट भी बांध लिए हैं और खाली बैलेंस जो होता है उसी को जो है हम प्लेट लगाकर टाइट कर रहे हैं। तो दोस्तों ऐसे ही जो है इंजन की फिटिंग कर ली जाती है। तो दोस्तों हमने जिस तरीके से अभी इसमें एक एक आइटम आपको नहीं बता सकते हैं, फिर भी अगर इसमें आपको अच्छा लगे तो वीडियो लाइक शेयर